होगा आ चुका है जो न्यू वीडियो में गाइस आप देख सकते हैं गाइस आज हम लोग मेरे गाइस गाइस मैं एक पीसी बनाने वाला था गाइस। वही पीसी के लिए गाइस मुझे कंपोनेंट चाहिए। मैं होममेड में बनाऊंगा। तो जब मेरा पीसी जब अभी मैं गाइस क्या पैसा जमा कर रहा हूँ गाइस, तो फिर जब भी मेरे पास हो जाएगा जो पीसी होने वाला गाइस 18,000 का, तो उसके लिए हम लोग सामान जोड़ते हैं गाइस। चलो पहले से इसमें दो सामान जोड़ चुका हूँ जो है 2000 का गाइस, जो है कैबिनेट और पावर सप्लाई गाइस। और गाइस देखते हैं प्रोसेसर, देखते हैं गाइस प्रोसेसर i7 प्रोसेसर, i7 प्रोसेसर लिखना ही पड़ेगा। i7 खाली लिखने से ही आएगा i7। गाइस मुझे ये वाला चाहिए। ये गाइस क्या है, i7 फोर्थ जनरेशन 3000 में। फोर्थ नहीं गाइस, थर्ड चलता। i3 भाई 600 में। i5 मिल रहा। i5 इतना अच्छा नहीं रहता मेरे को, मैं सुना हूँ। i7 फोर्थ जनरेशन, i5 फोर्थ जनरेशन, i7 थर्ड जनरेशन। ये सेल शायद में देखा था, कहाँ गया ऊपर वाला। हाँ गाइस ये है। चलो F2 काट कर लेते गाइस। फिर गाइस दूसरा होने वाला है हमारा मदरबोर्ड। ये देखिए गाइस इधर ही है। ये गाइस कैसा मदरबोर्ड है, ये है क्या गाइस, कैसा मदरबोर्ड है भाई। तो गाइस ये 98,000 भाई, क्या हो रहा है इधर। 7,000 का। ये सिर्फ इसका फोटो अच्छे से देख लो, ये 7,000 का है। अगर इसको देखो आप, कहाँ गया गाइस फोटो, देखा था मैं रेड कलर का मदरबोर्ड। कुछ इधर क्या मिल रहा है, i5। तो गाइस देखते हैं मिलता है कि नहीं। ये तो डेट वाला था गाइस। इधर देखते हैं गाइस, इधर भी मिल सकता है हमको। नहीं गाइस कहाँ है मदरबोर्ड मेरा वाला। यही तो नहीं है गाइस। 3,000 का गाइस, मैं 1,000 वाला देखा था। ओके मेरे को सस्ता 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 गेमिंग सेटअप करना है गाइस, वो भी पूरा हार्ड क्वालिटी वाला गाइस। पूरा मैं गेम प्ले कैसा होगा जब मैं बिल्ड कर रहा हूँ तो आपको दिखाऊंगा। तो गाइस कहाँ गया गाइस मदरबोर्ड। तो अंडर 1000, 1000 से 60,000 का 10,000 मार दिया क्या गाइस, 1000 तो है। तो देखते गाइस मेरा मदरबोर्ड कहाँ गया। ये कौन सा i3 फोर्थ जनरेशन। नहीं गाइस नहीं मिल रहा, रुको रुको अच्छा से देखना पड़ेगा। अंदर अंदर हटा देते हैं। ऐसा ही था गाइस रेड कलर में। ज्यादा महंगा मेरे को चाहिए भी नहीं है। देखो शायद गाइस 1100 का था गाइस ये। एफ्टर गाइड रेट बढ़ा रहे गाइस धीरे धीरे। एफ्टर कार्ड हो चुका है। और देखते गाइस हम लोग क्या क्या हो चुका है हमारा। तो
एक चीज करेगा, यही चीज को जाके गाइस हम लोग फ्लिपकार्ट में देखते हैं। चलो गाइस कितना का आता है। फ्लिपकार्ट गाइस ऑन हो रहा है हमारा। i7 प्रोसेसर, i7 प्रोसेसर देखते गाइस 3300, i7 थर्ड जनरेशन, 7 जनरेशन, 4000 एट कैसे इसमें ज्यादा मिल रहा है। मदरबोर्ड देखते हैं गाइस इसमें, मैंने ऑक्टोकट करके रखा था मदरबोर्ड। ये गाइस क्या है, फ्लिपकार्ट 2 वन, यही तो कैसे हम लोग देखे थे 1500 गाइस। फ्लिपकार्ट वाले ठग रहे हैं हमको। ये हमारा हो चुका 6000, 1000, 3000, तो बस इतना ही खाली हमारा 6000 का हो चुका है। तो वैसे मदरबोर्ड के बाद क्या, रैम, अरे 32 GB नहीं चाहिए मेरे को। 8 GB, 32 GB गाइस बहुत महंगा होगा। 1000 में गाइस मैं 500 वाला लूंगा। ये गाइस एफ्टोगाइड 2 वन करने से कितना होता, 2 चाहिए मेरे को, 2 ठो। फिर गाइस 512 GB का SSD हम लोग ले सकते हैं। 500 है, 12 नहीं मिल चुका है गाइस हमको 12 GB। 500 जी 256 का बहुत सस्ता में मिल रहा। 3000 हटेगा गाइस। गाइस बनाते के बाद तगड़ा पीसी बनाना चाहिए। ये एफ्टोकट कर लेते 512 GB 6.5 400 में गाइस, 300 समझो गाइस। थोड़ा पावर का 2600 में मिल 700 में मिल रहा है। 512 जी 13,000 का इसका, इसलिए मैं 2 ठो सारा एक तो ये पेंगा वाला GB, इसमें क्या था कि अब इसी दूर 2700। ये गैस पीसी का आधा कम हमारा हो चुका है। तो गैस पहले मदरबोर्ड, मदरबोर्ड का हमारा काम हो चुका है गाइस। देखो प्रोसेसर, रैम, फिर SSD के लिए कैसे क्या अलगा दिखा रहा है। देखते गाइस कोई फोटो रखा है क्या। तीन हजार 3000, ये कितना है, ये कितना था 1000। इसमें कहीं SSD लगाने का जगह कहाँ है गाइस। इसको हटा के ये ले लेते चलो, ये सस्ता में भी मिल रहा है। ये कितना 1300,
इसमें कैसे एसएसडी का जगह है ना। एस्ट्रो गार्ड 8 सामान हो जाएगा। नहीं हुआ गाइस। रिक्स नहीं लेने गाइस, फिर उल्टा सीधा आ गया तो फिर क्या करेंगे हम लोग। जा नहीं रहा गाइस, F2 कट करना पड़ेगा। लैग कर रहा है थोड़ा गाइस, मना बता रहा है। हो गया 100 300। ये 50,000 रुपया के लिए मैं रिस्क नहीं ले सकता हूँ, इसमें एसएसडी का जगह नहीं है। डिलीट। इधर हो चुका है हमारा 10,000। देखो पहले ये एसएसडी रैम, 2 रैम लगाऊंगा मैं। ग्राफिक्स कार्ड, तो ग्राफिक्स कार्ड हम लोग आने वाले हैं जी, खाली लिखते हैं। ग्राफिक्स कार्ड तो इधर आ ही जाता है, रुको रुको। ग्राफिक्स कार्ड गाइस लेना चाहिए कि नहीं, क्या हो। तो गाइस ग्राफिक्स कार्ड हम लोग लिखते होते गाइस, इससे अच्छा ज्यादा टेंशन करने का अच्छा गाइस। तो ग्राफिक्स कार्ड हमारा हो चुका है गाइस। तो ग्राफिक्स कार्ड गाइस हम लोग को ज्यादा नहीं 4 GB का ही ले लेते हैं। 4 GB का गाइस चलेगा ग्राफिक्स कार्ड गाइस। ये कौन सा कंपनी है G70, ये गाइस बस बेस्ट है गाइस, मैं सुना हूँ बहुत जगह से। 740 मतलब इसका ज्यादा अच्छा दिख रहा है। 4G 900। ऐसे इसको ही F2 कट कर लेते हैं। तो ऐसे हम लोग अपना एक बार सेट कर लेते हैं। हाँ, पहले मदरबोर्ड, फिर उसमें लगेगा हमारा प्रोसेसर इधर लगेगा, फिर SSD लगेगा इधर, फिर रैम लगेगा, फिर इधर लगेगा ग्राफिक्स कार्ड। इसका पूरा काम खत्म हो गया गाइस। हाँ गाइस, हाँ इसका पूरा काम खत्म। फिर पीसी आएगा, पीसी में लगेगा मदरबोर्ड में लगेगा ये। पूरा हमारा कितना का रहा है, बजट नहीं दिखा रहा। 13,000 ठीक है गाइस, 13,000। और फिर गाइस मैं इसको पहले बिल्ड कर लूंगा, फिर मॉनिटर के बारे में सोचूंगा नहीं गाइस, थोड़ा दिन बाद लूंगा। मेरा बजट उतना नहीं है एक के साथ सब लेने का। तो चलो गाइस, बाय बाय, टाटा, मिलते हैं अगले वीडियो में।